एक देखो महात्मा कहो है कि रोग रो मूल है खोसी और वाद रो मूल है हंसी। आप बेफालतू बेवजह अगर हंसो तो कटिन कटी वो वाद विवाद जरूर पैदा हुई। और रोग रो मूल है खोसी। खोसी हूं कई प्रकार की बीमारियों शरीर में तैयार हो जावे। देखो शरीर में छोटी सी बीमारी तैयार है नहीं जिन्हों उन्नो तुरंत है जो इलाज करावनो। बीमारी ने मोटियार नहीं होने देनी, हावी नहीं होने देनी। अगर तुरंत उन बीमारी रो इलाज नहीं करावो तो वह बीमारी धीरे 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 माल मोटियार हो जावे। पछे उन बीमारी हमें लड़ने की ताकत मिनक री वह कोनी। आखिर एक दिन वह बीमारी तो जीत जावे लेकिन उन मिनक ने उन बीमारी रे धके हारना पड़े। इन वास्ते अगर कोई बीमारी शरीर में लाग जावे, कोई खेद पड़ जावे तो तुरंत उन बीमारी रो इलाज करना चाहिए। और कोई लड़ाई झगड़ो वाद